So we will start the chapter number 3 today. Okay, so the name of this chapter is some analytical techniques. Okay, so in second chapter we have discussed about introduction of analytical chemistry. What is mean by analytical chemistry, how it is classified, what are the different methods to calculate various parameters in analytical chemistry, okay, and how to generate the formula, empirical formula, based on that empirical formula how to generate the molecular formula, okay, and various basic concepts which are related with the analytical chemistry we have studied in chapter 2. So now in this chapter we are going to study about the techniques, some techniques, okay, some techniques, that is analytical techniques, not all, okay, not all. So maybe separation methods, okay, separation method hum log sikhenge yahan pe, okay, in this chapter. So separation techniques, some purification techniques, okay, so some analytical techniques. So there has been a systematic development in the techniques, okay. So techniques mein development hote jata hai, okay. So in this chapter we are going to look into basic analytical techniques, okay. So what analytical techniques that we have to understood through this chapter is the very first is the purification. Kya sikhna hai hame? Purification. How the purification of any compound is done. Okay, how to obtain a pure substance, okay, from the impure, okay. Because we know that generally any element or any element which exists, okay, it exists in its we can say impure form, barabar impure form mein hota hai. After purification, after using different techniques, okay, we obtain a pure form of element. Generally jo elements hote hai, okay, so there are more than 118 elements, okay, that are in existence. So if we find we get these elements, okay, from impure form, okay, generally they are metal oxides vagre hote hai, okay, they are in sulfide forms of their ores, okay, pata hai aap logon ko what is ores, okay, so they are generally impure forms mein hote hai. And we get these elements after purifications, okay, after purification, what is that, the separation method we can see, and the separation techniques, okay, purification and the separation techniques that we have to study through this chapter, okay, various separation techniques. So chemical substances occur in nature in impure stage, okay, so chemical jo substances hote hain, okay, just now what I said, okay, these substances, chemical substances, they obtain they are generally available in nature in their impure form, barabar hai na, impure form mein hote hain. So after purification, after different separation techniques, wo hame kya milta hai, pure element milta hai, okay, we obtain a pure substance. So when synthesized in the laboratory, they are obtained in a crude or impure form, okay. So if we are also synthesize, okay, agar hum log synthesize kar rahe, prepare kar rahe kisi bhi substance ko, kisme laboratory mein prepare kar rahe, okay, still they are impure, usme bhi wo impure hote hain, okay. So we need to do some purification, some separation techniques over the substance to get to obtain a pure form of a substance, okay. So it is essential to obtain them in a pure form, okay. So methods of purification and the separation of the compounds that are depends on the difference in a physical property. So this is very important. What is that? These techniques, purification and the separation methods, okay, these are purely done, these are purely based on physical properties of the substance, okay, physical properties of the substance. Now why these are depends on the physical properties of the substance? Physical properties like how it is varying, how its solubility is varying with suppose temperature hai, pressure hai, kitna volume hai uska, whether it is a soluble, okay, whether it is soluble in water or not, whether it is insoluble. So all these properties, all these which properties, physical property pe depend hai separation techniques. आप लोगों ने देखा होगा घर पे भी कुछ सेपरेट किया होगा, बराबर है, घर मान लो कुछ दो चीजें मिक्स हो जाती है, सो दैट टाइम व्हेनेवर यू आर सेपरेटिंग, ओके, दिस टू कंपोनेंट्स इन अ डिफरेंट, ओके,
सो डिफरेंट मेथड्स वी आर यूजिंग ओके, और वो किसके ऊपर डिपेंडेंट है, फिजिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर डिपेंडेंट है ओके. सो हाउ इट इज फिजिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर डिपेंडेंट है ओके. कंसीडर सपोज ओके, इफ वी वेंट टू बाय सपोज एनी वेजिटेबल्स इन अ मार्केट ओके, और क्या हुआ सब वेजिटेबल्स हमने ले लिया ओके okay, एक बैग में रख दिया पूरा वेजिटेबल्स ओके. सो बीन्स है उसमें, देन एवरीथिंग चिली है ओके, जिंजर है सपोज, एवरीथिंग वी हैव परचेस्ड ओके डिफरेंट वेजिटेबल्स, और वो सब मिक्स हो गया. तब अब आप लोग क्या करते हो घर में आने के बाद, सेपरेट करते हो ना उसको, यस yes? क्या करते हो घर में आने के बाद, उसको सेपरेट करते हो ना ओके. सो वी टेक सेपरेट, और क्या करते हैं हम लोग सेपरेट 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 करते हैं, जो भी सेम मटेरियल है वो क्या करते हैं हम लोग सेपरेट करते हैं. So this is also one of the separation, बराबर है. How you are doing this separation? कैसे कर रहे हो ये separate? All these vegetables, which is completely mixed in your bag, आप कैसे separate कर रहे हो? Based on their physical nature, बराबर है ना? Based on their physical nature, बराबर है. आप लोगों को क्या होता है? जो same nature का है, बराबर है vegetable, वो दिखाई देता है. आप लोग उसको pick करते हो, एक एक जगह पे रखते हो, बराबर है. So what is this? This is also a separation technique, we can say. This is also a separation technique, which is purely based on what its physical property. It is purely based on its physical property. आप observe करते हो कि उसका shape क्या है, और उसके हिसाब से वो material आप वो vegetable आप pick up करते हो और एक जगह पे place करते हो. Okay. So this is what the separation technique, which is purely based on the physical properties of the substance. Okay. चलो consider करो. If by mistake suppose it right now this is a rainy season. बराबर rainy season है. और बाय मिस्टेक आपके फ्यूल टैंक में सपोज फ्यूल टैंक में पानी चला गया ओके. फ्यूल टैंक में पानी चला गया, अभी आपको क्या करना है, वो फ्यूल टैंक से वो निकालना है, क्योंकि उसमें फ्यूल और क्या हो गया, उसमें फ्यूल प्लस वाटर मिक्स हो गया. नाउ यू वांट टू सेपरेट, कैसे सेपरेट करोगे, जनरल मेथड कैसे सेपरेट करोगे आप उसको, यस yes? तो बताएगा इसका आंसर, यस हाउ यू सेपरेट, हाउ यू सेपरेट, क्या करोगे, यस yes, वो उस टैंक से आप लोग क्या करोगे, पूरा पूरा फ्यूल एक जगह पे कलेक्ट कर लोगे ओके. आफ्टर कलेक्टिंग व्हाट यू विल ऑब्जर्व द डेंसिटी ओके, द डेंसिटी ऑफ वाटर इज डिफरेंट एंड द डेंसिटी ऑफ द फ्यूल इज डिफरेंट. सो इफ यू विल कीप दिस इन पर्टिकुलर कंटेनर व्हाट विल हैपन, द टू लेयर्स विल गेट सेपरेट, बराबर है ना, दो लेयर्स क्या हो जाएगी सेपरेट हो जाएगी, बराबर है, दो लेयर्स क्या हो जाएगी सेपरेट हो जाएगी. एक में आप लोग जिसकी डेंसिटी ज्यादा रहेगी, सपोज वाटर की डेंसिटी ज्यादा है, तो वाटर क्या हो जाएगा नीचे आ जाएगा, सेटल हो जाएगा नीचे, और जो फ्यूल है टैंक में वो क्या हो जाएगा ऐसे ऊपर सेटल हो जाएगा. सो बाय गिविंग सम स्मॉल होल यू कैन टेक आउट सेपरेट वाटर, वाटर बाहर निकाल सकते हो और फ्यूल आप सेपरेट कर सकते हो. सो हाउ यू आर डूइंग दिस, बेस्ड ऑन द फिजिकल प्रॉपर्टीज, द बेस्ड ऑन द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द सब्सटेंस, ये जो फ्यूल है और वाटर है उसके फिजिकल प्रॉपर्टी के ऊपर डिपेंडेंट है. राइट नाउ द डेंसिटी इज द फिजिकल प्रॉपर्टी ऑफ दीज टू सब्सटेंस, समझ में आया. सो व्हाट इज दिस, दिस इज द वे यू आर सेपरेटिंग. सो सेपरेशन टेक्निक्स, प्यूरिफिकेशन टेक्निक्स, दिस टेक्निक्स आर प्योरली डिपेंडेंट, बराबर है ना, डिपेंडेंट है किसके ऊपर, डिपेंडेंट है उनकी प्रॉपर्टीज के ऊपर ओके. इट डिपेंड्स ऑन फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ दैट सब्सटेंस. जैसे मैंने आपको अभी एग्जांपल दिया दैट वेजिटेबल्स यू कैन इजीली सेपरेट इट ओके बाय पिकिंग द सेम वेजिटेबल्स ओके ऑन वन प्लेस ओके. सो डिफरेंट प्यूरिफिकेशन और डिफरेंट सेपरेशन टेक्निक्स विल बी एप्लीकेबल टू ऑल डिफरेंट डिफरेंट सब्सटेंस. हम लोग एक ही टेक्निक यूज नहीं कर सकते सबके लिए, बराबर है ना. सो इट इज प्योरली डिपेंड्स ओके, दिस इज प्योरली डिपेंड्स ऑन ओके सब्सटेंस के नेचर के ऊपर, उसके फिजिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर ओके, वो डिपेंड होता है. अंडरस्टैंड, समझ आया सब लोगों को. सो इन दिस चैप्टर वी हैव टू अंडरस्टैंड वेरियस सेपरेशन टेक्निक्स व्हाट वर व्हिच इज इंक्लूडेड इन अवर सिलेबस, एंड आई थिंक यू हैव स्टडीड अबाउट दिस इन द 9th स्टैंडर्ड सम सेपरेशन टेक्निक्स, बराबर है ना, कुछ सेपरेशन टेक्निक्स मे बी आई थिंक प्योर या समथिंग चैप्टर है उसमें आपने पढ़ा होगा ओके, डिस्टिलेशन फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन वगैरह पढ़ा होगा ओके. सो आई थिंक वी विल बी आल्सो हैविंग दिस ओके टॉपिक है भी है हमारे इसमें भी ओके, डिस्टिलेशन प्रोसेस आल्सो. सो वाटर प्यूरिफिकेशन आपने पढ़ा होगा, बराबर है, वाटर प्यूरिफिकेशन वाटर प्यूरिफायर वगैरह पढ़ा होगा थोड़ा सा ओके. सो दैट इज व्हाट प्यूरिफिकेशन ओके, प्यूरिफिकेशन टू ऑब्टेन, प्यूरिफिकेशन मींस व्हाट, टू ऑब्टेन अ प्योर फॉर्म ऑफ अ सब्सटेंस फ्रॉम द इम्प्योर सब्सटेंस. एंड व्हाट इज द सेपरेशन मेथड, सेपरेशन मेथड वी वेयर वी आर सेपरेटिंग,
like this. We are separating a two different substance if they are mixed with each other. Okay. So through this chapter, some analytical techniques, we are going to learn about purification technique or maybe separation techniques. Okay. So very first topic in this chapter is what? The purification of solid. Okay. So purification of solid. How the purification of solid is done? Okay. Purification of solid, when suppose it is dissolved, how it is done? Okay, so that we will see. Wo dekhenge hum log. Okay, sure. So purification of solids. So very first topic is the purification. Okay, so purification of solids. Okay, solids, when they are dissolved in any solvent, consider water agar hai, usme agar dissolve ho gaya, now we want to separate it. For example, consider karo, example ke liye sodium chloride, barabar hai, sodium chloride salt. Okay, salt hai. If it is dissolved in water, how you will separate it? कैसे सेपरेट करोगे? माय क्वेश्चन टू ऑल ऑफ यू, बिकॉज़ राइट नाउ यू आर इन टू 11th स्टैंडर्ड, यू कैन इजीली आंसर दिस. यस, सोडियम क्लोराइड व्हेन इट इज डिसॉल्व इन वाटर, डिस्टिलेशन. ओके, डिस्टिलेशन मेथड क्या करेंगे फिर बताओ? वाटर को वेपराइज करेंगे. ओके, वाटर को क्या करेंगे? यस, वेपराइज कर लेंगे. सो व्हेन वाटर विल गेट वेपराइज, व्हाट विल हैपन? व्हेन द सोडियम क्लोराइड इज डिसॉल्व इन वाटर. Okay, initially when sodium chloride, when it will dissolve, when it will combines with water, what will happen? It is a soluble or insoluble? Sodium chloride is a soluble or insoluble? What is the meaning of soluble? Which will get dissolved. Okay, dissolve ho jayega. Sugar hai, okay, salt hai, this will get dissolved. Okay, so this is a soluble in water and it will form a solution. Okay, solution form hoga. Now this can be separate, yes, by what? Vaporization, distillation. Okay, distillation करेंगे हम लोग उसको. We will heat this water. Okay, we will heat this water. So as we are saying this distillation process, why we will do distillation process? What is the reason that we will follow the distillation process only for this substance? Okay, so such kind of answers that you will get through this chapter. समझ में? Okay, so it is purely based on the nature, physical properties of sodium chloride. What is its boiling point? What is the boiling point of water? Based on that, we will find out. Okay, what are the different techniques, separation methods, as well as the purification techniques that will be applicable. Okay, so purification of solid, we'll see first. Okay, purification of a solid. So a solid substance may contain two types of impurities. Okay, two types of impurities. Very first, which are soluble. Okay, two types of impurities. Solid mein kaise impurities ho sakti hai? Two types of impurities may be present. Impurities. Okay, two types of impurities may contain in a solid. Okay, may contain in a solid. And what are these two impurities? Kya ho sakti hai solid mein jo bhi impurities hai? Wo ho sakti hai jo soluble ho sake. Okay, so very first we will write it what? The which are soluble in same solvent. Okay, which are soluble in the same solvent jo dissolve ho jaye. Okay, same solvent mein, as the main substance. And second, which are not soluble in the same solvent. Okay, second one is what? Which are not soluble. Okay, which are not soluble in the same solvent. Now, here we are going to understand about the purification of the solid. Okay, how we will purify any solid substance. Okay, from the impurities which contain by that solid. Wo solid mein agar kuch impurity agar hai, तो उसको हम लोग कैसे निकाल सकते हैं? ओके, सो टू टाइप्स ऑफ इंप्यूरिटीज मे कंटेन इन अ सॉलिड. बराबर है, क्या हो सकता है? वन विच इज सोल्युबल इन द सेम सॉल्वेंट. जब हम लोग इस
सॉलिड को जब हम लोग डिजोल्व करेंगे, बराबर है, ये सॉलिड है, इसको जब हम लोग डिजोल्व करेंगे किसी भी सॉल्वेंट में, ओके, किसी भी सॉल्वेंट में जब हम लोग उसको डिजोल्व करेंगे तो क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, दैट सोल्यूबल ओके इन द सेम सॉल्वेंट, ओके सेम सॉल्वेंट में दोनों भी क्या हो जाए, डिजोल्व हो जाए. और सेकंड थिंग विच इज नॉट सोल्यूबल इन द सेम सॉल्वेंट, हो सकता है कि ये जो सॉलिड में जो इंप्यूरिटी है वो डिजोल्व नहीं हो सकता है, बराबर है, विच विल नॉट डिजोल्विंग, विच इज नॉट सोल्यूबल मीन्स विच इज इनसोल्यूबल इन द सॉल्वेंट. ओके, हो सकता है ना, ओके ये डिजोल्व हो सकता है या फिर नहीं भी डिजोल्व हो सकता है. ओके, सो बेस्ड ऑन दिस टू कंडीशन, ये दोनों भी कंडीशन समझ में आया क्या, पहले बताओ मुझे सब लोग, ये दोनों कंडीशन समझ में आना चाहिए. क्या है ये कंडीशन, ये सॉलिड में जो इंप्यूरिटीज है, ओके सो आई विल राइट हियर, इंप्यूरिटी, इंप्यूरिटी विच इज प्रेजेंट, ओके इंप्यूरिटी इन अ सॉलिड, सॉलिड में जो भी इंप्यूरिटी है, अभी ये जो सॉलिड है और जो इंप्यूरिटी है, ओके सो ये सॉलिड है उसमें जो इंप्यूरिटी है, इंप्योर पार्ट, इंप्योर पार्ट ऑफ सॉलिड, इंप्योर पार्ट ऑफ सॉलिड. अभी ये हो सकता है ये सॉलिड और इंप्योर पार्ट ऑफ द सॉलिड ये दोनों भी क्या हो जाए, क्या हो सकता है, डिजोल्व हो सकता है, बराबर है, डिजोल्व हो सकता है सॉलिड में, बराबर है, डिजोल्व हो सकता है किसी सॉल्वेंट में, या फिर क्या हो सकता है, ये जो इंप्योर पार्ट है ऑफ द सॉलिड दिस मे बी इनसोल्यूबल, दिस मे बी इनसोल्यूबल, बराबर है, ऐसे भी पॉसिबिलिटी हो सकती है, आइदर दिस टू सॉलिड प्लस दैट इंप्योर पार्ट ऑफ दैट सॉलिड बोथ विल बी डिजोल्व इन द सॉल्वेंट, और सॉलिड विल बी डिजोल्व, ओके सॉलिड उसमें जो सॉलिड जो पोर्शन है वो डिजोल्व हो सकता है, बट इंप्योर पोर्शन ऑफ दैट सॉलिड मे बी इनसोल्यूबल, दैट इज दिस टू कंडीशन. ओके, क्योंकि बुक में हो सकता है ना समझ में आए, ओके थ्योरेटिकली दिया हुआ है, सो इट मीन्स दैट, ओके सो दिस टू कंडीशन दे हैव स्पेसिफाइड. ओके, सो द सेकेंड टाइप ऑफ इंप्यूरिटी कैन बी सेपरेटेड इजीली यूजिंग सुटेबल सॉल्वेंट टू डिजोल्व द मेन कंपाउंड व्हेन द इंप्यूरिटीज रिमेन अनडिजोल्व. समझ में आया सब लोगों को. अभी देखो, इन वेरी फर्स्ट केस, ओके लुक एट दिस, इन वेरी फर्स्ट केस व्हाट विल हैपन, इसमें जो इंप्यूरिटी है सॉलिड में और जो रिमेनिंग सॉलिड का पार्ट है दोनों भी क्या है, डिजोल्व हो रहे, दिस बोथ द पार्ट सॉलिड एंड इट्स इम्प्योर पार्ट. ओके, समझ में आ रहा है ना, आर यू गेटिंग दिस, व्हाट इज द इम्प्योर पार्ट, इम्प्योर पार्ट यानी जो सॉलिड जो है उसमें कुछ इम्प्योर पार्ट है, हमारा पर्पस क्या है, हमें प्यूरिफाई करना है किसको, उस सॉलिड को जिसमें वो इम्प्योर पार्ट है. ओके, सो नाउ देयर आर टू कंडीशंस, वेरी फर्स्ट कंडीशन इज दैट जो सॉलिड है, जो सब्सटेंस से बना हुआ है और उसमें जो इम्प्योर पार्ट है, ओके दोनों भी पार्ट क्या हो सकते हैं, डिजोल्व हो सकते हैं, बराबर है, डिजोल्व हो सकते हैं. सेकंड केस में क्या हो सकता है, सॉलिड ये जो है, सॉलिड जो पार्ट है ये क्या हो सकता है, ये डिजोल्व हो सकता है, और जो सेकंड पार्ट है इम्प्योर पार्ट ऑफ सॉलिड सपोज ये इनसोल्यूबल है विच इज नॉट डिजोल्विंग. ओके, सो दिस इज वेरी फर्स्ट केस एंड दिस इज द सेकंड केस. सेकंड केस में देखो क्या हो रहा है, सॉलिड पोर्शन डिजोल्व हो रहा है बट उसमें जो इम्प्योर पार्ट है वो डिजोल्व नहीं हो रहा है. ओके, सो इन वेरी फर्स्ट केस when the solid portion and the part of the impure part when both will dissolve so it is very difficult to separate it. samajh mein aaya kya sab logon ko. okay, so in very first case usme separate karna bahut hi difficult hai kyunki kya ho raha hai, dono bhi dissolve ho rahe hai, barabar hai, solid bhi wo dissolve ho ja raha hai aur usme jo impure part hai both are dissolving in a solvent. are you getting this? but in the second case what is happening, only the portion of the solid is dissolved in a solvent and the usme jo impure part hai solid mein jisko hame separate karna hai wo agar insoluble hai then it is easy that to carry out this second portion. second samajh mein aaya na, so which is not soluble in the same solvent. okay, which is not soluble in the same solvent means the impure part of the solid, okay, which is insoluble. samajh mein aaya sab logon ko. okay, सो द सेकंड मेथड, ओके सेकंड जो टाइप है, ये सेकंड जो टाइप है उसको प्यूरिफाई करना इजी है, फर्स्ट को डिफिकल्ट है. समझ में आया ना सब लोगों को, फर्स्ट को डिफिकल्ट है क्योंकि फर्स्ट में क्या हो रहा है, दोनों भी डिजोल्व हो रहे,
ओके दोनों भी डिजोल्व हो रहे, ओके बोथ द सॉलिड एज वेल एज इट्स इम्प्योर पार्ट, दोनों भी क्या हो रहे, डिजोल्व हो रहे ओके सॉल्वेंट में. सो द सेकंड टाइप ऑफ इम्प्यूरिटी कैन बी सेपरेटेड इजिली यूजिंग सुटेबल सॉल्वेंट टू डिजोल्व मेन कंपाउंड. सो वेन द इम्प्यूरिटीज रिमेन अनडिजोल्व, ओके अनडिजोल्व एंड कैन बी सेपरेटेड बाय अ सिंपल प्रोसेस दैट इज कॉल्ड एज द फिल्ट्रेशन. कैसे सेपरेट कर सकते हैं हम लोग इसको, बाय सिंपल फिल्ट्रेशन मेथड. बाय विच मेथड, बाय सिंपल फिल्ट्रेशन मेथड वी कैन सेपरेट इट. समझ में, हम लोग क्या कर सकते हैं, बाय सिंपल फिल्ट्रेशन मेथड वी कैन सेपरेट इट. नाउ हाउ टू डू दिस फिल्ट्रेशन मेथड, ओके द सेम एज व्हाट वी आर डूइंग इन केस ऑफ टी. बराबर है ना, हम लोग टी जैसे ये करते हैं ना, ओके सेपरेट करते हैं ना टी लीव्स, ओके चाय को हम लोग कैसे सेपरेट करते हैं, सेम वे हम लोग उसको भी सेपरेट कर सकते हैं. ओके सो दैट वी विल सी राइट नाउ, ओके विद द हेल्प ऑफ सिंपल फिल्ट्रेशन मेथड देखेंगे हम लोग, ओके क्या होता है. तो सो बाय यूजिंग सिंपल फिल्ट्रेशन दिस प्रोसेस इज सिमिलर टू द सेपरेटिंग टी लीव्स फ्रॉम द डिकॉक्शन ऑफ द टी. जैसे हम लोग टी को सेपरेट करते हैं ना, ओके फ्रॉम दिस टी लीव्स को सेपरेट करते हैं, ओके सो that process is called as a separation filtration process, okay. Or sand from the mixture of sand and water, okay. Mute kar lo sab log voice, okay. Filtration is carried out with the help of filter paper, okay. Kaise karte hum log, consider karo ki ye suppose ye hai isme sand and water suppose dissolved ho gaye, okay. Consider it a mixture of water and sand. So consider this is the mixture of sand and water. अभी हमें क्या करना है, सेपरेट करना है इसमें, ओके हमें सेपरेट करना है. सो विद द हेल्प ऑफ सिंपल फिल्ट्रेशन प्रोसेस कैसे सेपरेट करेंगे हम लोग इस मिक्सचर को, कोई बताएगा, हाउ विल सेपरेट दिस मिक्सचर ऑफ सैंड एंड वॉटर, हाउ वी विल सेपरेट, बाय फिल्टर पेपर. यस बाय फिल्टर पेपर क्या करेंगे हम लोग, दूसरा फ्लास्क लेंगे, बराबर है, दूसरा जो कोनिकल ये दूसरा जो फ्लास्क लेंगे या फिर बीकर लेंगे हम लोग, एंड दिस इज द मिक्सचर ऑफ सैंड एंड वॉटर. ओके नाउ वॉट वी विल यूज हियर, वी विल यूज फर्स्ट फनेल यूज करेंगे, बराबर है, यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, फनेल यूज करेंगे यहाँ पे, ओके फनेल यूज करेंगे लाइक दिस, द फनेल वी विल यूज हियर. ओके चलो ये फनेल यूज किया हम लोगों ने, ओके दिखाई दे रहा है सब लोगों को, विजिबल है, ओके दिस इज द फनेल, ओके विच वी हैव यूज्ड हियर टू पोर दिस मिक्सचर, बराबर इस मिक्सचर को यहाँ पे पोर करेंगे. बट और क्या चाहिए हमें यहाँ पे, वी विल रिक्वायर अ फिल्टर पेपर, वी विल रिक्वायर अ फिल्टर पेपर. चलो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, वन सर्कुलर फिल्टर पेपर वी विल टेक, बराबर है, हम लोग क्या करेंगे, एक सर्कुलर फिल्टर पेपर लेंगे, ओके वन सर्कुलर फिल्टर पेपर वी विल टेक, फिल्टर पेपर वी विल टेक, और फ्रॉम इट्स सेंटर वी विल टर्न इट टू मेक इट्स कोन, बराबर इसका कोन बनाएंगे हम लोग, और वो कोन क्या करेंगे, ये देखो यहाँ पे ऐसे रखेंगे हम लोग, ओके सो ये आपको दिखेगा यहाँ पे ऐसे एक फिल्टर पेपर, ओके तो ये हो गया हमारा फिल्टर पेपर, दिस इज अ फनल एंड दिस इज अवर फिल्टर पेपर, ओके फिल्टर पेपर. एंड नाउ व्हाट विल हैपन, वी विल पोर दिस मिक्सचर, ओके मिक्सचर को यहाँ पे हम लोग डालेंगे, बराबर है, मिक्सचर को यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग डालेंगे, सो दिस इज द मिक्सचर ऑफ सैंड एंड वॉटर, ओके सैंड एंड वॉटर. सो वॉट विल हैपन, सो फ्रॉम दिस द वॉटर विल सेपरेट आउट, बराबर है, यहाँ से क्या हो जाएगा, वॉटर सेपरेट हो जाएगा, बराबर है ना, वॉटर क्या हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा, और फनल में या फिर फिल्टर पेपर के ऊपर वॉट एवर द रेसिड्यू, ओके विच विल बी कलेक्टेड, ओके वॉट एवर द रेसिड्यू इट विल बी कलेक्टेड ओवर दिस फिल्टर पेपर. तो ये फिल्टर सपोज पेपर है, सपोज दिस इज द फिल्टर पेपर, सो व्हाट विल हैपन हियर, द पार्टिकल्स और द सैंड विल बी कलेक्टेड हियर, व्हाट विल हैपन, दिस सैंड विल बी कलेक्टेड, ओके एंड सपोज दिस इज द फिल्टर पेपर, ये आप लोगों को पता ही है, दिस इज अ वेरी सिंपल फिल्ट्रेशन टेक्निक, बराबर है, दिस इज अ वेरी सिंपल फिल्ट्रेशन टेक्निक. ओके सो the a circular piece of filter paper, okay we will it will be taken, okay so the insoluble part remaining on a filter paper it is called as, kya bolte hain,
इनसोल्यूबल सॉल्ट, विच इज इनसोल्यूबल. सैंड सोल्यूबल है क्या? सैंड सोल्यूबल है क्या वॉटर में? नहीं है, बराबर है ना. सैंड सोल्यूबल है क्या? नहीं है. विच इज इनसोल्यूबल, ओके. सैंड इज इनसोल्यूबल, सैंड इज इनसोल्यूबल इन वॉटर. सो ड्यू टू विच वॉट विल हैपन? इट विल बी कलेक्टेड इन ओवर द फिल्टर पेपर. फिल्टर पेपर के ऊपर में क्या होगा? कलेक्ट होगा. और उसको क्या बोलते हैं? दैट इज कॉल्ड एज रेसिड्यू. क्या बोलते हैं उसको? रेसिड्यू बोलते हैं. ओके, ये टर्म आपको पता होना चाहिए. ओके, दैट इज कॉल्ड एज द रेसिड्यू. एंड द लिक्विड विच इज कलेक्टेड इन द बीकर, ओके, जो यहाँ पे जो लिक्विड जो कलेक्ट हुआ, कंसिडर करो कि अभी ये वॉटर है, ओके, उसको क्या बोलेंगे? यस, दैट इज कॉल्ड एज अ फिल्ट्रेट. ओके, दैट इज कॉल्ड एज अ फिल्ट्रेट. तो ये दो वर्ड याद रखो, वन इज अ रेसिड्यू, अनदर वन इज अ फिल्ट्रेट. रेसिड्यू विच इज सेपरेटेड पोर्शन, विच इज इनसोल्यूबल पोर्शन इन दिस मिक्सचर, विच इज सेपरेट, विच इज सेपरेटेड. एंड द फिल्ट्रेट, फिल्ट्रेट इज द सब्सटेंस विच विल पास थ्रू दिस फिल्टर पेपर. फिल्टर पेपर में स्मॉल स्मॉल पोर्स होते हैं विच विल थ्रू विच थ्रू दिस फिल्टर पेपर वेरी स्मॉल पोर्स आर प्रेजेंट इन दिस फिल्टर पेपर. सो within which very small minute particles like water suppose it can pass through. Okay, but sand particle which is having some size, okay, some size hai uska, microns mein bol sakte ho aap log. And due to what will happen, it will get collected okay above the filter paper. And in this way, this is simple filtration technique. Okay, it is also such kind of a filtration technique is also utilized by some people when they are visiting सम वाइल्ड सेक्शन, बराबर है. वाइल्ड इसमें जाते हैं या फिर बाहर आप लोग जाते हो जहाँ पे पानी पीने के लिए अच्छा नहीं है. दैट टाइम इफ वी आर हैविंग सम फिल्टर पेपर, सो वी कैन फिल्टरेट को सेपरेट करके मीन्स वाटर को आप लोग प्योर, थोड़ा सा प्योर कर सकते हो फ्रॉम द कंटेमिनेंट्स. ओके, सो दिस इज अ जनरल फिल्ट्रेशन टेक्निक. नाउ वी विल सी दिस सेम फिल्ट्रेशन टेक्निक अंडर द सक्शन. ओके, अंडर द सक्शन how this filtration technique is carried out. So filtration under suction, what is the meaning of suction? Suction where the suction takes place. Suction, this is done by applying a pressure, barabar hai. Suction kahan pe hota hai? Where we are applying a pressure, barabar hai. Hum log apply karte hai pressure ko. Consider the case of syringe, barabar hai na. Consider the case of syringe. सिरिंज पता है ना सब लोगों को क्या होता है सिरिंज में? डॉक्टर के पास होता है ना सिरिंज. ओके, सो कंसीडर द केस ऑफ अ सिरिंज, व्हाट हैपेंस? सो विद द हेल्प ऑफ सिरिंज वी कैन सक, ओके, बाय अप्लाइंग अ प्रेशर. हम लोग क्या करते हैं? प्रेशर अप्लाई करते हैं. एंड ड्यू टू व्हाट हैपेंस, सम वैक्यूम प्रेशर इज क्रिएटेड इनसाइड द सिरिंज. एंड दैट वैक्यूम, ड्यू टू दैट वैक्यूम प्रेशर, द फ्लूइड, द लिक्विड which is in the bottle or which is present, okay, it is sucked inside. वो अंदर में आ जाता है. क्यों क्यों आता है? क्योंकि प्रेशर अप्लाई करते हैं हम लोग, बराबर है. प्रेशर अप्लाई करते हैं हम लोग एट दी वन एंड, ओके, एक दूसरे साइड में हम लोग प्रेशर अप्लाई करते हैं. एंड ड्यू टू विच वॉट हैपन्स एक्चुअली वैक्यूम इज क्रिएट. वैक्यूम क्रिएट होता है. वैक्यूम क्रिएट होने के कारण वहां पे प्रेशर, वैक्यूम प्रेशर अप्लाई होता है और उसके कारण क्या हो जाता है? वो लिफ्ट होता है. सेम इज एप्लीकेबल इन केस ऑफ हमारे घर में हम लोग पंप यूज करते हैं ना पानी भरने के लिए सिंटेक्स में, बराबर है ना. कैसे कैसे जाता है पानी ऊपर में? सबसे पहले सक करता है ना पानी को. सक्शन, हाई प्रेशर इज अप्लाइड बाय दिस पंप. हाई प्रेशर इज अप्लाइड बाय दिस पंप, सम वैक्यूम इज क्रिएटेड. एंड उस वैक्यूम के कारण क्या होता है? वो पानी नीचे लेवल से खींचता है उसको और ऊपर में जाता है सिंटेक्स टैंक. ओके, सो द सेम फिल्ट्रेशन टेक्निक. ओके, फिल्ट्रेशन टेक्निक विच यूजेस दिस फिनोमिना ऑफ सक्शन called as a filtration under suction. तो हम लोग उसको देखेंगे. Filtration process, filtration under suction. Okay, under suction. So suction pressure will be applied. Okay, the suction pressure will be applied for filtration method. And this method is having a means good separation technique, we can say. So with the help of this filtration, the filtration carried out using a vacuum pump. Okay, देखो यहाँ पे आया ये वाला वर्ड. जैसे मैंने आपको बोला ना वैक्यूम विल बी क्रिएटेड, बराबर है. सो वैक्यूम विल बी क्रिएटेड. सो हाउ दिस वैक्यूम विल बी क्रिएटेड? बाय वैक्यूम पंप. ओके, सो द फिल्ट्रेशन इज कैरिड आउट यूजिंग अ वैक्यूम पंप. ओके, सो सच दिस फिल्ट्रेशन टेक्निक
is carried out. This is carried out. This filtration technique is carried out by using, okay, carried out by using, vacuum pump. Okay, by using vacuum pump. Okay, अभी ये देखो पंप का काम क्या होता है, क्या होता है? It sucks the object means what? It creates a vacuum pressure. Okay, more about this you will understand in higher studies. कि वैक्यूम क्या होता है एक्चुअली. ओके, सो कैरीड आउट बाय यूजिंग वैक्यूम पंप एंड इट इज कॉल्ड द फिल्ट्रेशन. ओके, सो फिल्ट्रेशन इज कैरीड आउट यूजिंग अ वैक्यूम पंप. इट इज कॉल्ड द फिल्ट्रेशन अंडर सक्शन. दैट इज कॉल्ड एज द फिल्ट्रेशन अंडर सक्शन. सो व्हेनेवर वी आर क्रिएटिंग अ वैक्यूम बाय यूजिंग सम एक्सटर्नल डिवाइस like this pump. ये external device है ना, क्योंकि externally हम लोग use कर रहे हैं. Okay, so how this process is carried out, we'll see with the help of diagram. चलो diagram देखते हैं. Consider करो कि in this case they have taken a conical flask. Okay, तो ये conical flask चलो उसने यहाँ पे suppose लिया. Suppose this is the conical flask. Okay, this is the conical flask they have taken to separate the mixture, to separate the filtrate. Okay, suppose this is the conical flask. Chalo, ye conical flask liya. Now, this conical flask they have taken. Okay, now what will happen? We will have to keep some funnel. Okay, so the funnel which is designed for this suction filtration, okay, is the name is called as the Buchner. Okay, iska naam hai. I will write the spelling first. Okay. So, which is kept in this rubber housing. Okay, यहाँ पे rubber होता है, ये rubber housing चाहिए यहाँ पे, क्योंकि वो pack होना चाहिए. So, this is rubber bung नाम दिया है इसको. चलो हम लोग पहले diagram draw कर लेते हैं. Okay, then I will explain it one by one. क्या हो रहा है तो यहाँ पे. Okay, so चलो. So, this is the funnel and this is the funnel. Okay, so this is the, we can say this is the, this funnel, the name of this funnel is the Buchner. Okay, so how you want to pronounce it? Okay, so this Buchner funnel. Okay, the name of this funnel is what? The Buchner funnel, Buchner, Buchner funnel. So this Buchner funnel is used. Okay, so the Buchner funnel has a porous circular bottom. Okay, इसमें क्या होता है, जो Buchner funnel का जो portion है वो क्या होता है, porous circular bottom. It consists of porous. Okay, porous circular bottom. Okay, what is the meaning of this porous circular bottom? इसका meaning ये है, porous. Porous का meaning क्या होता है, small pores, small holes, very small holes. Okay, so which will allow the filtrate to pass through it. Samajh mein aaya na, filtrate pass hoga usme se. Okay, so through this filtrate will pass through this, so large enough particle of solid cannot fit through this tiny holes in a filter paper. So they will remain here. So क्या हो जाता है यहाँ पे, this is a Buchner funnel through which is used in case of filtration under suction. And here a suction pump. ये देखो यहाँ पे क्या होता है ना, इस side में a pump is used. Okay, so a pump is used. Okay, so यहाँ पे मैं लिखूंगा, यहाँ पे suppose vacuum pump है. So this is a vacuum pump will be attached. ओके, सो चलो यहाँ पे ऐसे सपोज ये पंप का डायग्राम निकालते हैं. यहाँ पे नहीं दिया है, अलग आपका डायग्राम दिया हुआ है इसमें. चलो ये क्या है, सपोज वैक्यूम पंप है एंड दिस इज द रबर. ओके, रबर रिंग बोल सकते हैं हम लोग, या फिर रबर ट्यूब बोल सकते हैं. रबर ट्यूब है. ओके, दिस इज द रबर ट्यूब से ये कोनिकल फ्लास्क से अटैच किया है और ये वैक्यूम पंप है. अभी ये वैक्यूम पंप क्या करेगा, व्हेन इट विल स्टार्ट. Okay, it will apply a pressure. अब pressure किस side apply करेगा, इस side apply करेगा.
तो ये क्या हो जाएगा, इस साइड में वैक्यूम क्रिएट होगा, इस साइड में क्या क्रिएट होगा, वैक्यूम क्रिएट होगा. एंड ड्यू टू क्रिएशन ऑफ दिस वैक्यूम, वॉट एवर द मिक्सचर, ओके, वॉट एवर दिस मिक्सचर विच इज प्लेस्ड, ये जो भी मिक्सचर यहाँ पे रखा है ओवर दिस बकनर फनल, बकनर फनल इज हैविंग स्मॉल स्मॉल होल्स, स्पोरस सर्कुलर बॉटम्स इसमें जो होता है, ओके, सो दिस विल फिल्टर, सो द फनल इज मॉइस्ड विथ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ वॉटर, ओके, सो इनिशियली दिस फनल, दिस बकनर फनल इज मॉइस्ड, इट इज मॉइस्ड विथ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ सॉल्वेंट, ओके, फ्यू ड्रॉप्स ऑफ सॉल्वेंट, फ्यू ड्रॉप्स ऑफ सॉल्वेंट से इसको क्या करना पड़ता है, थोड़ा सा उसको मॉइस्ट करना पड़ता है, मॉइस्ट मीन्स वॉट, हल्का सा उसको मॉइस्चर देना पड़ता है, स्प्रे करना पड़ता है हमें फ्यू ड्रॉप्स ऑफ सॉल्वेंट, ओके, फ्यू ड्रॉप्स ऑफ सॉल्वेंट इट हैज टू बी स्प्रेड ओवर दिस बकनर फनल इनिशियली, ओके, सो सक्शन इज क्रिएटेड बाय स्टार्टिंग द पंप एंड द फिल्ट्रेशन इज कैरिड आउट, ओके, फिल्ट्रेशन इज कैरिड आउट. तो देखो अभी क्या होगा यहाँ पे, दिस वैक्यूम पंप विल एक्ट, ओके, दिस वैक्यूम क्या करेगा, यहाँ पे प्रेशर एक्ट करेगा और यहाँ पे अंदर में वैक्यूम होगा, और यहाँ पे अंदर वैक्यूम होने के बाद क्या हो जाएगा, दिस फिल्ट्रेट विल फॉल, दिस फिल्ट्रेट विल फॉल, सो दिस विल बी वॉट, फिल्ट्रेट, सो दिस फिल्ट्रेट विल बी कलेक्टेड बिलो दिस कोनिकल फ्लास्क, ओके, कोनिकल फ्लास्क, ओके, एंड दिस कोनिकल फ्लास्क इज ऑल्सो कॉल्ड एज दी बकनर फ्लास्क, ओके, सो बी यू सी एच एन ई आर, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ बकनर फ्लास्क, ओके, सो राइट नाउ विच इज दिस फ्लास्क इज केप्ट बिटवीन, यहाँ पे जो पोर्शन है ये क्या है, रबर है, बराबर है, रबर, रबर लगाना पड़ेगा हमें, रबर कैप देना पड़ेगा यहाँ पे हमें, ओके, अदरवाइज क्या हो जाएगा, ये फिल्टर, फिल्टर को ही अंदर में खींच लेगा, ओके, बिकॉज द प्रेशर अप्लाइड बाय द पंप इज वेरी हाई, ज्यादा होता है, इसलिए हमने यहाँ पे क्या किया, रबर यूज किया है, ओके, रबर बंग यूज किया है, आर यू डबल पी आर, रबर प्लग भी बोल सकते हो आप उसको, पी एल यू जी, रबर प्लग, ओके, तो ये रबर प्लग क्या करेगा, दिस विल होल्ड दिस बकनर फनल टाइटली, सो दैट व्हेन द प्रेशर विल बी अप्लाइड बाय दिस वैक्यूम पंप इन अ डाउनवर्ड डायरेक्शन, ओके, ये प्रेशर अप्लाई करेगा, वैक्यूम क्रिएट होगा यहाँ पे, ओके, और यहाँ से जितनी भी हवा है वो अंदर में खींच लेगा, और ड्यू टू विच वॉट विल हैपन, द प्रेशर विल बी अप्लाइड ओवर दिस मिक्सचर, ओके, दिस मिक्सचर, एंड दिस फिल्ट्रेट विल बी फॉल इन अ डाउनवर्ड डायरेक्शन, फिल्ट्रेट मीन्स द सॉल्वेंट, जो सॉल्वेंट प्रेजेंट है उस मिक्सचर में वो क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा, ओके, विल बी कलेक्टेड इन दिस बकनर फ्लास्क, ओके, एट द बॉटम, एट द बॉटम, एंड द इनसोल्युबल हम लोग बोल सकते हैं, ओके, इनसोल्युबल बोल सकते हैं दैट पार्ट, इनसोल्युबल पार्ट, ओके, और रेसिड्यू विल बी कलेक्टेड अबाउ दिस बकनर फनल, ओके, सो सेम टेक्निक जस्ट एज अ फिल्ट्रेशन, ओनली इट इज अंडर द सक्शन, सो दैट सक्शन इज कैरिड आउट विद द हेल्प ऑफ दिस वैक्यूम पंप, बराबर है, समझ में आया सब लोगों को, ये रबर ट्यूब यहाँ पे लगाना पड़ेगा, एंड ये विद द हेल्प ऑफ दिस रबर ट्यूब इट इज अटैच बिटवीन वैक्यूम पंप एंड दिस फ्लास्क, ओके, ये फ्लास्क को और वैक्यूम पंप को अटैच कर रहा है ये रबर ट्यूब, अभी ये अटैच होने के कारण क्या हो रहा है, जब वैक्यूम क्रिएट करेगा ये पंप, तब ये देखो इस डायरेक्शन में खींचेगा, इसमें जो भी एयर वगैरह प्रेजेंट है उसमें उसको खींच लेगा ये वैक्यूम पंप, ड्यू टू विच वॉट विल हैपन, अ वैक्यूम प्रेशर विल बी क्रिएटेड इन अ बकनर फ्लास्क, एंड ड्यू टू विच दिस मिक्सचर विल बी पुल्ड, बराबर है, इसको खींचेगा, ओके, विल बी पुल्ड अंडर द सक्शन, पुल्ड अंडर द सक्शन ऑफ दिस वैक्यूम पंप, एंड ड्यू टू विच वॉट विल हैपन, दिस विल बी गेट फिल्टरेड, सो क्रिस्टल्स आर कलेक्टेड ऑन अ फिल्टर पेपर, अभी क्या हो जाएगा, क्रिस्टल कलेक्ट होगा, बराबर है, सो फ्रॉम दिस मिक्सचर व्हाट विल हैपन, द क्रिस्टल्स विल बी कलेक्टेड, ओके, फ्रॉम दिस मिक्सचर द क्रिस्टल्स और वी कैन से रेसिड्यू इट विल बी कलेक्टेड, ओके, ऑन अ फिल्टर पेपर एंड फिल्ट्रेट इन द फ्लास्क विल बी कलेक्टेड, फिल्ट्रेट या फ्लास्क में कलेक्ट होगा, ओके, सो क्रिस्टल इज नथिंग बट व्हाट एवर द रेसिड्यू विच इज प्रेजेंट इन दैट मिक्सचर, आप लोगों को समझ में आया सब लोगों को, व्हाट इज दिस मेथड, फिल्ट्रेशन अंडर सक्शन, ओनली द वैक्यूम पंप इज अप्लाइड ओवर ही, समझ में आया सब लोगों को, ओके, सो चलो, सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड द नेक्स्ट
what is the meaning of a crystallization, what is the meaning of a crystallization method. Okay, crystallization kya hai wo dekhenge hum log. Okay, so filtration, simple filtration method and filtration by using vacuum pump. Okay, so this method will be more effective. Why this method will be more effective? Because it is using some pressure. This is using some pressure. Okay, chalo, for example, if you are consider, if you have taken this filter. Okay, filter yani aapne ye filter aap jo ghar mein use karte ho wo filter liya suppose. Okay, so which is having some name, and right now you have pour a tea, barabar hai na, tea jo aapne prepared kiya, tea jo prepared kiya hai wo aapne yahan pe dala. So kya ho jayega, isme se niche kya aa jayega, filtrate. Okay, the pure tea, and isme jo collect ho jayega wo kya ho jayega, residue, what it will be collected. Okay, residue kya rahega, it will be leaves, barabar hai, leaves jo rahenge. Okay, leaves of the tea jo bhi hai yahan pe collect ho jayenge, barabar hai. Okay, डायग्राम तो दिखाई दे रहा है. ओके, दिस इज आवर जस्ट. ओके, एक कुछ ने एग्जांपल दे रहा था मैं कि आप घर पे टी बना रहे हो. ओके, तो आप ये फिल्टर लिया आपने टी को फिल्टर करने के लिए. ओके, एंड यू हैव राइट नाउ पोर द टी, बराबर है, आपने पोर किया टी यहाँ पे, तो उसमें क्या हो गया, सेपरेट हो गया ना, टी लीव्स सेपरेट हो गए, बराबर है, टी लीव्स गेट सेपरेट, टी लीव्स इज एक्टिंग एज अ रेसिड्यू, बराबर है, इट इज एक्टिंग एज अ residue and it will separate a purity, barabar hai, purity separate ho jayega. Okay, that will be collected in our cup, barabar, that will be collected in our cup. So we will get a cup of tea after filtration. Okay, so this will act as a filter. Okay, this will act as a filter, that net we are using, jo net hum log ghar mein use karte normal tea ko filter karne ke liye. So look at this, what will happen when we are pouring this tea into this filter, क्या हो जाएगा, यहाँ पे कलेक्ट हो जाएगा, कलेक्ट होने के कारण ये पोर्स को ब्लॉक कर देगा ना, दिस पोर्स विच इज प्रेजेंट टू द फिल्टर, दे विल गेट ब्लॉक, और ब्लॉक होने के कारण क्या हो जाएगा, ये टी सेपरेट नहीं हो सकता है. व्हाट यू डू जनरली उस टाइम पे, आप क्या करते हो घर पे, जब भी आप लोग ये जब आप टी बनाते हो उसको, जब आप ये क्या बोलते हैं, जब ये फिल्टर से आप ये करते हो उसको सेपरेट करते हो, तो क्या हो जाता है, कभी कभी चाय ऊपर में ही रह जाती है, तब आप क्या करते हो, व्हाट यू डू जनरली, आप घर पे आप एक चम्मच लेते हो, स्पून लेते हो और उसको ऊपर से प्रेस करते हो, बराबर है ना जनरली. ओके, सो इन दिस वे बाय यूजिंग अ वैक्यूम पंप व्हाट विल हैपन, द फिल्ट्रेशन, द सेपरेशन, ओके, इट विल बी improved filtration and the filtration quality will be increased by using vacuum pump. Samajh mein aaya? So this is actually I wanted to share. Okay, ki phir use kya hai vacuum pump ka, vacuum pump ka use kya hai, so it will filter, okay, it will filter or it will separate these two things, okay, properly by using vacuum pump. Okay, so now we'll discuss about the crystallization. Okay, so crystallization method. Okay, so yes, crystallization. Now what is mean by crystallization? Okay, so suppose any crude solid means what, kya ho jayega, meaning crude solid means what? It is impure solid. If it is impure solid, okay, उस solid में क्या है? Suppose कुछ impurity present है. So when a crude solid is made of mainly one substance, okay, if it is made up of one substance का ये बना हुआ है, suppose if it is made up of one substance बोलने से अच्छा है one phase of substance, बराबर है, यानी दोनों का जो phase है वो क्या है, सॉलिड ही फेज है, इम्प्योर उसमें पार्ट वो है, वो जो इम्प्योर पार्ट है उस सॉलिड में वो भी सॉलिड ही है. ओके, एंड जो उसमें सब्सटेंस है वो भी सॉलिड है. सो इन दैट केस मेनली मेड अप ऑफ वन सब्सटेंस एंड हैज
some impurity and has some impurities, it is purified by the process of crystallization. So it is purified by the process of crystallization. So what is the crystallization? It is also a purification method. Okay, it is also a purification method. So when the impure solid is present in that solid, when the impure solid which is present, okay, impure solid agar present hai, okay, usme se hame kya karna hai, pure solid extract karna hai, usme se kya karna hai, impure solid mein se hame kya chahiye, pure solid obtain karna hai, okay, pure solid obtain karna hai, and that pure solid is obtained by different method and the different process, and different process called as the crystallization method. So the process of crystallization is done in a four steps. Four steps are involved. Okay, so four steps are involved. Okay, so four steps are involved in separation of impure part from the solid. समझ में आया सब लोगों को? यानी solid में से impure part हमें बाहर निकालना है. क्या करना है हमें? इम्प्योर पार्ट बाहर निकालना है सॉलिड में से, जो हमने सेकंड केस जो बोला था ना, डिस्कस किया था. ओके, सो क्या है सॉलिड में? सॉलिड, द सॉलिड इज कंसिस्ट ऑफ वन सब्सटेंस. ओके, जो हमें ऑब्टेन करना है, दैट सब्सटेंस ऑब्टेन करना है, और इसमें जो इम्प्योर पार्ट है, इसमें जो इम्प्योर पार्ट है, किसमें? इम्प्योर पार्ट ऑफ सॉलिड. ओके, हमें क्या करना है, ये इम्प्योर पार्ट ऑफ जो सॉलिड है, इसको क्या करना है, इसको सेपरेट करना है, इसको हमें सेपरेट करना है. समझ में आया सब लोगों को? इम्प्योर पार्ट ऑफ द सॉलिड को सेपरेट करना है, और सॉलिड में जो प्योर सब्सटेंस है, सॉलिड में जो प्योर सब्सटेंस है, उसको सेपरेट करना है. आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? ओके, क्योंकि बुक में जिस हिसाब से लिखा है, यू मे नॉट अंडरस्टूड. ओके, कि क्या करना है हमें, व्हाट वी हैव टू सेपरेट. ओके, सो फ्रॉम अ सॉलिड वी हैव टू ऑब्टेन इट्स प्योर सब्सटेंस फ्रॉम दैट सॉलिड. ओके, एंड we have to separate out the impure part from the solid, and that is done by the process called as the crystallization process, and this crystallization process includes the different steps. Okay, the different steps which are include, that we will see what are the different steps that are involved. So very first step in a separation of impure part from the solid, very first step is called as the preparation of a saturated solution. What is that? Preparation of saturated solution. What is the meaning of this? Okay, so saturated solution prepare karna. Okay, so what is that first method? What is the first step? Preparation of a saturated solution. What is the meaning of saturated solution? Saturated solution kab bolte hum log usko? ओके, सो चलो पहले उसको, उसका मीनिंग समझाता हूं आप लोगों को, कि सैचुरेटेड सॉल्यूशन का मीनिंग क्या है, तभी आपको समझेगा क्या है. ओके, तो अभी जस्ट हमने एग्जांपल लिया था सोडियम क्लोराइड का. सोडियम क्लोराइड व्हेन इट इज डिसॉल्व इन वाटर, बराबर है? सोडियम क्लोराइड व्हेन इट इज डिसॉल्व इन वाटर. चलो कंसिडर करो कि ये बीकर लिया मैंने, छोटा सा ही बीकर लिया. ओके, एंड राइट नाउ इस बीकर में मैंने ये वाटर लिया. विजिबल है सब लोगों को डायग्राम? ओके, सो ये वाटर लिया मैंने. ओके, ये वाटर लिया. And right now I am pouring this salt. Okay, I am pouring this sodium chloride. Okay, यहाँ पे pour कर रहा हूँ मैं. Okay, pour मैं कर रहा हूँ. One spoon डाला, दो spoon डाला, three spoon डाला, four spoon डाला. ये dissolve होते गया, वो dissolve होते गया. बराबर है? वो dissolve होते गया, dissolve होते गया. What will happen? One situation will occur when this sodium chloride, when this salt, when it is pour or when it is added into this water, ये dissolve नहीं होगा. समझ में आया ना? ऐसी कंडीशन आएगी ना, ऐसी कंडीशन आएगी कि नहीं आएगी? आफ्टर सम टाइम व्हेन वी आर कंटिन्यूअसली एडिंग. ओके, ये उतनी क्वांटिटी ऑफ वाटर है, इसमें हम लोग क्या करते जा रहे हैं, ऐड करते जा रहे हैं सॉल्ट को, ऐड करते जा रहे. आफ्टर सम टाइम व्हाट विल हैपन, अ सिचुएशन विल ऑकर वेयर दिस सोडियम क्लोराइड, व्हेन दिस सॉल्ट विल बी अनेबल टू डिसॉल्व. क्यों अनेबल टू डिसॉल्व हो गया ये बताओ? Why it will be unable to dissolve? Because it has consumed all the water which is present. बराबर है ना? उसमें जो water present था और जितनी capacity थी उसकी water की dissolve करने की, वो खत्म हो गई अभी. उसके बाद में आप डालोगे salt, डालते जाओगे, डालते जाओगे. Okay. So the condition at which
the sodium chloride will be unable to dissolve in this water, that condition is called as saturated solution. समझ में आया आप लोगों को? What is the meaning of saturated solution? The condition that will occur when the sodium chloride will be unable to dissolve. Unable to dissolve means what? It will be unable to dissolve. Why it will be unable to dissolve? Because उसमें जो water content था, okay? तो जितनी quantity उसको sodium chloride की चाहिए थी, वो हो गया. Equilibrium maintained हो गया. इसका meaning क्या है? Equilibrium is maintained between water and sodium chloride. And उसके बाद आप sodium chloride डालोगे, still it will not dissolve in the water. Okay? So that condition is called as the saturated solution. समझ में आया सब लोगों को? What is the meaning of saturated solution? You have to remember this terminology. What is that? Saturated solution. So when we are dissolving any solute particle, so this is solute particle. When we are dissolving this solute particle into this solvent, a certain situation will occur when this solute particle will be unable to get dissolved in a solvent, and that condition is called as the saturated solution. So chalo, kya karna hai hame? Yes, very first thing, in a crystallization method to obtain a pure substance or the pure solid. Okay, हमें क्या चाहिए यहाँ पे? प्योर सॉलिड ऑप्टेन करना है, हमें प्योर सॉलिड ऑप्टेन करना है फ्रॉम द इम्प्योर पार्ट. ओके, इम्प्योर पार्ट को सेपरेट करना है. सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा? प्रिपेयर करना पड़ेगा. क्या प्रिपेयर करना पड़ेगा हमें? सैचुरेटेड सॉल्यूशन. चलो, कैसे प्रिपेयर करेंगे अभी क्वेश्चन में आपके तरफ देता हूँ. यस, क्योंकि मैंने आपको बता दिया है क्या होता है सैचुरेटेड सॉल्यूशन का मीनिंग. यस, सैचुरेटेड सॉल्यूशन प्रिपेयर करना है हमें इस सॉलिड का. क्या करेंगे हम लोग? सॉलिड को क्या करेंगे? डिसॉल्व करेंगे ना. So what will happen? We will dissolve this solid. जो solid जिसको ये हमें क्या करना है? Separate करना है. जिसका impure part separate करना है, उसको हम लोग dissolve करेंगे. Okay. So a saturated solution is a solution which cannot dissolve additional quantity of the solute. Okay. दे दिया है यहाँ पे लिखा है. So a saturated solution of the crude solid is prepared by boiling it in a small but sufficient quantity of soluble solvent. So this is done by boiling. चलो यहाँ पे boiling method से किया है. चलो, so boiling it in a small but sufficient quantity of a suitable solvent. So boiling a solid, यहाँ पे क्या किया है? Boil किया है solid को. किस में? Solvent में. Okay, जो solvent use किया है वो क्या चाहिए? Suitable solvent चाहिए. A suitable solvent will be required to boil this. So on doing, the main solute forms an almost saturated solution. बराबर है? So saturated solution form हो गया यहाँ पे. But the solution is not saturated with respect to the soluble impurities. यानी जो soluble impurities है उसमें, okay, वो still उसमें undissolved है. Okay, and they are in small proportion. So very first method is what? Preparation of saturated solution. You have to remember, saturated solution means what? When you are dissolving the solute in that solvent, it will be unable to dissolve. Aisa hame kya karna hai? Aisa mixture, aisa solution prepare karna hai. Okay, and here that is prepared by boiling a solid. Boil kiya gaya hai. Boil kiya hai? Solid or solvent ko boil kiya gaya hai continuously. Okay, in a or that solution, okay, is boiled continuously. To prepare a saturated solution. समझ में आया सब लोगों को? What is the first step? हमें क्या करना है? Prepare करना है. क्या? Saturated solution करना है. ऐसा saturated solution करना है कि उसमें जो solid है वो dissolve नहीं हो सकता. Okay. So till that we have to prepare that solution, saturated solution. Second step. In second step, the hot filtration. What is that meaning? Hot filtration. What is the meaning of hot filtration? As we are boiling the saturated solution, right now it is hot. Okay, वो hot है, it is warm condition में है. Okay, so the above solution is quickly filtered. हम लोग क्या करेंगे उसको? This solution. Okay, I will write here above solution. जो यहाँ पे saturated solution जो prepared किया हम लोगों ने, उस सॉल्यूशन को क्या करेंगे हम लोग? क्विकली फिल्टर करेंगे. सो अबाउ सॉल्यूशन इज क्विकली फिल्टर्ड. ओके, उसको क्विकली हम लोग क्या कर लेंगे? फिल्टर्ड कर लेंगे. इट विल बी क्विकली फिल्टर्ड. ओके, क्विकली फिल्टर्ड अंडर
the suction. Okay, under which method? Under which method? Suction method से. Suction method यानी कौन सी method? By using vacuum pump. By using vacuum pump से हम लोग इसको filter कर लेंगे. So what will happen here? The undissolved impurities will get removed. Okay, जो इसमें impurity थी, undissolved impurity. Which impurity? Undissolved impurity जो थी उस solid में. Undissolved impurities. वो क्या हो जाएगी? सेपरेट हो जाएंगी ना अनडिजॉल्व इंप्यूरिटी. जैसे हम लोगों ने देखा फिल्ट्रेशन प्रोसेस, तो इसमें क्या हो जाएगा, जो पोर्शन डिजॉल्व नहीं हो रहा है, जैसे हम लोगों ने एग्जांपल देखा था सैंड एंड वाटर में, सैंड डिजॉल्व हो रहा था क्या? नहीं हो रहा था. तो इस सॉलिड में जो भी पोर्शन है, इम्प्योर पार्ट है, विच इज नॉट डिजॉल्विंग, विच इज अनडिजॉल्व इंप्यूरिटीज, विच विल बी कलेक्टेड, विच विल बी कलेक्टेड इन अ हॉट फिल्ट्रेशन मेथड. समझ में आया सब लोगों को? सेकंड मेथड. Very first method is what? Prepare a saturated solution by boiling that solution. Okay, till the solid, till that solute particle will get dissolved completely in a solution. Okay, तब तक उसको हम लोग saturated solution prepare करेंगे. Second में क्या करेंगे? That hot saturated solution को हम लोग जल्दी filter कर लेंगे. किससे filter कर लेंगे? By which method? By suction method से. जो हमने second method जो देखा हम लोगों ने. Okay, by using vacuum pump. उसको हम लोग क्या कर लेंगे? फिल्टर कर लेंगे. अब जब फिल्टर कर लेंगे तो कुछ तो भी इंप्योर पार्ट बाहर निकलेगा. तो उसमें जो अनडिजॉल्व्ड इंप्यूरिटी, अनडिजॉल्व्ड यानी ये देखो, उस फिल्टर के ऊपर में क्या हो जाएगा, ये फिल्टर है, इस फिल्टर के ऊपर में क्या हो जाएगा, अनडिजॉल्व्ड. ओके, अनडिजॉल्व्ड पोर्शन यहां पे, सॉरी, अनडिजॉल्व्ड पोर्शन, अनडिजॉल्व्ड इंप्यूरिटीज विल बी कलेक्टेड. बराबर है, यहां पे अनडिजॉल्व्ड इंप्यूरिटीज विच विल बी कलेक्टेड अबाउ दिस फिल्टर. Are you understanding it? Okay, undissolved impurities will be collected above this filter, and that method is called as hot filtration because the solution is hot here. समझ में आया सब लोगों को? दोनों मेथड समझ में आया सब लोगों को? Yes. Have you understood these two methods? Okay. Now, in a third method, in a third step, these are the steps actually. Okay. First step ने हमने क्या किया? Saturated solution prepared किया. Okay. Mix किया. सॉलिड और सॉल्वेंट को मिक्स किया, सुटेबल सॉल्वेंट लिया हम लोगों ने यहाँ पे और मिक्स किया और उसको बॉइल किया सॉल्यूशन को, और उस जो बॉइल सॉल्यूशन है उसको हमने क्या किया, हॉट फिल्ट्रेशन किया बाय यूजिंग सक्शन टेक्निक, बाय यूजिंग वैक्यूम पंप. उसमें से क्या हुआ, अनडिजॉल्व्ड इंप्यूरिटीज बाहर आ गई. बराबर है, फ्रॉम दैट सॉलिड. नाउ जो पार्ट अभी भी सोल्यूबल है, जो पार्ट अभी भी डिजॉल्व हो रहा है, जो पार्ट, कौन सा पार्ट, इम्प्योर पार्ट, कौन सा पार्ट, इम्प्योर पार्ट, इसमें अभी क्या हो रहा है, कुछ इम्प्योर पार्ट है जो फिर से डिजॉल्व हो गया. बराबर है, डिजॉल्व हो गया इसमें और फिल्टर आउट भी हो गया. बराबर है, सपोज राइट नाउ इन अ थर्ड स्टेज अ कूलिंग ऑफ द फिल्ट्रेट इज डन. ओके, द कूलिंग ऑफ द फिल्ट्रेट विल बी डन. सो द थर्ड स्टेप इज कूलिंग ऑफ द फिल्ट्रेट. तो आप लोगों को पता है कि फिल्ट्रेट क्या है. व्हाट इज द फिल्ट्रेट? द पोर्शन ऑफ द लिक्विड विच इज कलेक्टेड आफ्टर दिस फिल्ट्रेशन प्रोसेस. फिल्ट्रेशन प्रोसेस के बाद जो यहाँ पे जो फिल्ट्रेट, ओके, जो यहाँ पे फिल्ट्रेट जो कलेक्ट हुआ है, फिल्ट्रेट जो कलेक्ट हुआ है, उसमें स्टिल देयर आर सम इंप्यूरिटीज विच आर सोल्यूबल इंप्यूरिटीज. सो आफ्टर इन दिस फिल्ट्रेट यहाँ पे क्या है, some soluble impurities is present, some soluble impurities, dissolved impurities है जो present है, उसको हम लोग कैसे separate करेंगे? So cooling of the filtrate से separate करेंगे. So hot filtrate is allowed to cool, इसको हम लोग क्या करेंगे, ये जो hot filtrate जो है, okay, hot filtrate को हम लोग क्या करेंगे, cool करेंगे. So when we will cool it, the solubility of the substance decreases with lowering of the temperature. Okay, तो generally क्या होता है, जब हम लोग cool करते हैं तो solubility क्या हो जाता है, decrease हो जाती है. Solubility increase, okay, ये actually आप लोग 12th में पढ़ोगे, solubility increase when the temperature is increased. बराबर है, and solubility will decrease when the temperature will decrease. Okay, ये याद रखो अभी. Okay, so due to which what happen, as a result the filtrate become super saturated. Okay, ये जो filtrate है ये क्या हो जाएगा, super saturated. Okay,
सुपर सैचुरेटेड हो जाएगा। फिल्ट्रेट क्या हो जाएगा? सुपर सैचुरेटेड। चलो इसको भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि ये सुपर सैचुरेटेड क्या है। ओके सैचुरेटेड समझ में आया सब लोगों को? सैचुरेटेड सॉल्यूशन यानी क्या है? तो ओके सैचुरेटेड सॉल्यूशन यानी अ कंडीशन विच विल ऑकर, ओके इन विच व्हाट विल हैपन, ये जो सोल्यूट पार्टिकल है ये डिजोल्व नहीं हो पाएगा, बराबर है, फिर भी आप इसमें डाल ही रहे हो, ओके फिर भी आप इसमें क्या कर रहे हो, ऐड कर रहे हो सोडियम क्लोराइड, ऐड ही कर रहे हो, बराबर है। अभी ये क्या हो जाएगा, उसमें जो वाटर कंटेंट है वो पूरा कंप्लीट ये हो गया, फिनिश हो गया। राइट नाउ यू आर सिंपली एडिंग सोडियम क्लोराइड, सिंपली एडिंग सोडियम क्लोराइड। ओके सो द कंडीशन बियॉन्ड, द कंडीशन बियॉन्ड सैचुरेटेड सोल्यूशन, द कंडीशन बियॉन्ड सैचुरेटेड सोल्यूशन इज कॉल्ड एज सुपर सैचुरेटेड कंडीशन। क्या है मीनिंग सुपर सैचुरेटेड सोल्यूशन का? सुपर सैचुरेटेड सोल्यूशन का मीनिंग क्या है? आपने क्या किया इसमें, उसमें सोल्यूट पार्टिकल इतना ऐड कर दिया कि उसमें सॉल्वेंट खत्म ही हो गया, पूरा दिखाई नहीं दे रहा अभी, समझ में? सो द कंडीशन विच विल ऑकर आफ्टर सैचुरेटेड सोल्यूशन व्हेन वी आर एडिंग मोर सोल्यूट पार्टिकल्स, हम लोग उसमें और सोल्यूट पार्टिकल जब ऐड करते हैं तब वो कंडीशन हो जाती है सुपर सैचुरेटेड की कंडीशन। तो देखो यहाँ पे सुपर सैचुरेटेड कंडीशन कैसे ऑकर हो रही है, जब हम लोग इसको क्या कर रहे हैं, कूल कर रहे हैं, बिकॉज व्हेन एवर वी आर डिक्रीजिंग द टेम्परेचर ऑफ द सोल्यूशन द सोल्युबिलिटी गेट डिक्रीज, सोल्युबिलिटी क्या हो गई है, डिक्रीज हो गई है, एंड ड्यू टू विच द सोल्यूशन बिकम्स सुपर सैचुरेटेड सोल्यूशन। सो एज देयर क्वांटिटी इज स्मॉल दीज कंटिन्यू टू स्टे इन अ सोल्यूशन इन अ डिजॉल्व्ड ओके स्टेट इवन। सो द ऑन कूलिंग द सेपरेटेड क्रिस्टल्स आर देयरफॉर फ्री फ्रॉम सोल्यूबल इंप्यूरिटीज एज वेल। अभी देखो ये सुपर सैचुरेटेड सोल्यूशन हो जाएगा एंड एज वी आर डूइंग इट्स कूलिंग कर रहे, सो आफ्टर कूलिंग व्हाट विल हैपन, द सोल्यूबल इंप्यूरिटी विल गेट सेपरेट। यहाँ पे लिखता हूं मैं, यहाँ पे सोल्यूबल इंप्यूरिटी विल गेट सेपरेट। अभी ये कैसे सेपरेट हो रही है, तो ये ऐसे सेपरेट हो रही है कि क्या हो रहा है, यहाँ पे जो सोल्यूट है, ओके द सेपरेटेड क्रिस्टल्स, ओके इट विल सेपरेट इनटू क्रिस्टल, सो सेपरेटेड क्रिस्टल्स, ओके जो सॉलिड है वो क्या हो रहा है, क्रिस्टल फॉर्म में सेपरेट हो रहा है, सो द सेपरेटेड क्रिस्टल्स आर देयरफॉर फ्री फ्रॉम सोल्यूबल इंप्यूरिटीज। सेपरेटेड क्रिस्टल्स इट इज फ्री फ्रॉम एनी इंप्यूरिटीज, फ्री फ्रॉम एनी इंप्यूरिटीज से ये फ्री हो जाएगा। क्यों? देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे when we are cooling it, so after cooling the solution in dissolved state on cooling the separated crystals, okay ये जो crystals हमें जो मिलेंगे, ये crystals किसके हैं, ये pure substance के जो crystal है, pure substance के crystals हमें मिलेंगे, बराबर है, pure substance के crystal मिलेंगे, यानी इसका meaning क्या है, हमें जो solid जो चाहिए था, हमें जो प्योर फॉर्म ऑफ सॉलिड जो चाहिए था वो हमने ऑप्टेन कर लिया, समझ में, प्योर फॉर्म ऑफ ऑप्टेन कर लिया आफ्टर कूलिंग, एंड द सोल्यूबल इंप्यूरिटीज उसमें से सेपरेट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि कूलिंग करने के बाद, बिकॉज द इट प्योरली डिपेंड्स ऑन द टेम्परेचर ऑफ द प्योर सब्सटेंस एंड द टेम्परेचर ऑफ द इंप्यूरिटी। ओके तो वो क्या हो जाएगा, वो जल्दी कूल हो जाएगा, कौन सा जल्दी कूल हो जाएगा, जो प्योर सब्सटेंस है it will get cool okay early and it will form a crystal and it will form a crystals and when it will form in a crystals it will be free from the impurities. abhi ye jo impurities hai wo kya rahegi, fir se wo dissolve hi rahegi, impurities will remain in a dissolve and finally in a last step, okay finally in a last step that is called as the filtration, that is called as the fourth step is what, fourth step is filtration. तो अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हमें क्रिस्टल्स मिल गए, बराबर है ना, प्योर क्रिस्टल्स मिल गए, प्योर सॉलिड के हमें क्या मिल गए, थर्ड स्टेप में क्रिस्टल्स मिल गए यहाँ पे, ओके बिकॉज आफ्टर कूलिंग द हॉट फिल्ट्रेट वी ऑप्टेन अ प्योर सॉलिड क्रिस्टल्स, बिकॉज देर विल बी द टेम्परेचर डिफरेंस, देर विल बी द टेम्परेचर डिफरेंस और द फ्रीजिंग टेम्परेचर बोल सकते हैं हम लोग, फ्रीजिंग टेम्परेचर बिटवीन this
प्योर सब्सटेंस एंड द इम्प्योर सब्सटेंस में दोनों में डिफरेंस रहेगा फ्रीजिंग टेम्परेचर का. ओके, सो इफ यू आर सेइंग दैट द फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ द प्योर सब्सटेंस इज वेरी लो, ड्यू टू विच वॉट विल हैपन, द क्रिस्टल्स विल बी फॉर्म, क्रिस्टल्स फॉर्म हो जाएंगे. और क्रिस्टल्स फॉर्म हो गए मीन्स वॉट, हमें क्या मिल गया, प्योर फॉर्म ऑफ सॉलिड मिल गया यहाँ पे. एंड इन फाइनली लास्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, द क्रिस्टल्स ऑफ द प्योर सब्सटेंस आर सेपरेटेड बाय द फिल्ट्रेशन एंड द फिल्ट्रेट ऑब्टेंड इज कॉल्ड एज द मदर लिकर. अभी देखो यार, फिल्ट्रेशन करेंगे हम लोग इसमें, अभी फिल्ट्रेशन करेंगे. अभी हमें यहाँ पे ऑलरेडी क्या मिला है, यहाँ पे प्योर क्रिस्टल्स मिले हैं, वी आर ऑलरेडी ऑब्टेंड प्योर क्रिस्टल्स ऑफ सॉलिड. ओके, क्रिस्टल्स ऑफ सॉलिड. ओके, और फ्रॉम दैट सॉल्यूशन व्हाट विल हैपन, वन फिल्ट्रेट विल बी कलेक्टेड. यहाँ पे नीचे क्या हो जाएगा, फिल्ट्रेट. ओके, फिल्ट्रेट विल बी कलेक्टेड. ओके, अभी इस फिल्ट्रेट में क्या रहेगा बताओ, इस फिल्ट्रेट में क्या रहेगा, यस कौन बताएगा इस फिल्ट्रेट में क्या रहेगा, इस फिल्ट्रेट में क्या रहेगा, इस हियर इन दिस फिल्ट्रेट फाइनली इट विल हैविंग सॉल्वेंट एंड इम्प्योर पार्ट. इसमें क्या रहेगा, इम्प्योर पार्ट ऑफ सोल्यूबल इम्प्योरिटी. ओके, इम्प्योर पार्ट ऑफ सोल्यूबल इम्प्योरिटी. तो जो भी सोल्यूबल इम्प्योरिटी है वो यहाँ पे फिल्ट्रेट में सेपरेट हो गया, और हमें क्या मिल गया, यहाँ पे सेपरेट प्योर क्रिस्टल्स विल बी कलेक्टेड. ओके, प्योर क्रिस्टल्स विल बी कलेक्टेड अबाउ द फिल्टर. ओके, एंड दिस जो यहाँ पे जो मैंने बोला, यहाँ पे जो फिल्ट्रेट जो कलेक्ट हो रहा है, उस फिल्ट्रेट में क्या रहेगा, कुछ सॉल्वेंट रहेगा और इम्प्योर पार्ट रहेगा, दैट इज कॉल्ड एज, ओके, देयर इज वन टर्म कॉल्ड एज अ मदर लीकर. ओके, MOTHER, LIQUOR, मदर लीकर. ओके, सो दिस मदर लीकर विच इज the solvent रहेगा उसमें, और जो इम्प्योर जो पार्ट है उसमें, इम्प्योर जो पार्ट था जो सॉलिड में, ओके, विच वॉज सोल्यूबल था, ओके, सोल्यूबल पार्ट था वो, यानी वो क्या हो जाएगा, उसमें हमें फिल्ट्रेट में मिलेगा. ओके, सो द क्रिस्टल्स आर फॉर्म्ड आर फ्री फ्रॉम सोल्यूबल एज वेल एज इन सोल्यूबल इम्प्योरिटी. सो राइट नाउ वॉट एवर द क्रिस्टल प्योर क्रिस्टल्स ऑफ सॉलिड विच वी ऑब्टेन, it is separated from the impure as well as which is separated from the soluble as well as insoluble part of the impurity. samajh mein aaya kaise hum logo ne separate kiya, so that process is called as the crystallization process. so crystallization process which is including the four different steps. very first step, preparation of the saturated solution. saturated solution prepared karna hai hame us solid ka. okay, कैसे प्रिपेयर करेंगे, बॉइलिंग करके प्रिपेयर करेंगे. ओके, बॉइल करेंगे उस सॉलिड को और उस सॉल्वेंट को, जो सॉल्यूशन जो फॉर्म हो रहा है उसको हम लोग बॉइल करेंगे. ओके, सो सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनाएंगे. उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हॉट फिल्ट्रेशन करेंगे. तुरंत क्या करेंगे, वो जो जो हॉट फिल्ट्रेट है उसको हम लोग फिल्टर कर लेंगे. बाय विच मेथड, बाय यूजिंग वैक्यूम पंप बाय सक्शन मेथड. ओके, सक्शन मेथड से क्या हो जाएगा, इसमें से जो अनडिजॉल्व इम्प्यूरिटीज है, वो सेपरेट हो जाएगी. ओके, जो डिजॉल्व नहीं है, इनसोल्यूबल. ओके, सो ये इम्प्यूरिटीज ये क्या हो जाएगी, सेपरेट हो जाएगी. ओके, और थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, हम लोग कूल करेंगे. ओके, सो कूलिंग से क्या हो जाएगा, उसमें जो प्योर क्रिस्टल्स ऑब्टेंड हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, प्योर क्रिस्टल्स ऑब्टेंड हो जाएंगे विच विल बी फ्री फ्रॉम एनी इम्प्यूरिटीज. एंड इन लास्ट फिल्ट्रेशन मेथड हम लोग क्या करेंगे, ये जो सॉल्यूशन जो भी मिल रहा है यहाँ पे, जो क्रिस्टल्स फॉर्म हो रहे हैं उसमें से हम लोग क्या करेंगे, वो पोर कर देंगे कम्प्लीटली. तो हमें ऊपर में फिल्ट्रेट के ऊपर में हमें क्या मिलेगा, प्योर क्रिस्टल्स ऑब्टेंड हो जाएंगे, और नीचे जो फिल्ट्रेट जो कलेक्ट होगा दैट इज कॉल्ड एज अ मदर लीकर. ओके, एंड दैट मदर लीकर विल कंसिस्ट ऑफ व्हाट, सॉल्वेंट जो रहेगा जो हमने यहाँ पे यूज किया है फाइनली. ओके, और इसमें जो इम्प्योर पार्ट रहेगा, इम्प्योर पार्ट ऑफ सोल्यूबल, सोल्यूबल जो इम्प्यूरिटी रहेगी, सोल्यूबल इम्प्यूरिटी जो थी वाटर में या फिर जो सॉल्वेंट में, वो रहेगा प्रेजेंट. समझ में आया, इन दिस वे वी हैव सेपरेटेड आउट द सोल्यूबल इम्प्यूरिटी हियर इन अ लास्ट स्टेप एंड हियर इन अ सेकंड स्टेप इन
इनसोल्युबल इंप्योरिटीज, अनडिजॉल्व इंप्योरिटीज और इनसोल्युबल इंप्योरिटीज को हमने दोनों इस तरीके से सेपरेट किया. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड ओके हाउ द क्रिस्टलाइजेशन मेथड इज एप्लीकेबल. समझ में आया सब लोगों को क्रिस्टलाइजेशन कैसे किया? तो यस क्रिस्टलाइजेशन ओके. सो क्रिस्टलाइजेशन मेथड हाउ इट इज एप्लीकेबल ओके. सो तो आप देख सकते हो इस क्रिस्टलाइजेशन में क्या है, क्या किया हम लोगों ने ओके. एक थीम बता देता हूं हम लोगों ने क्या किया क्रिस्टलाइजेशन मेथड में. इन दिस क्रिस्टलाइजेशन मेथड वी हैव सेपरेटेड ओके. इन दिस क्रिस्टलाइजेशन मेथड सेपरेटेड, यहां पे लिखता हूं मैं, वी हैव सेपरेटेड. क्या क्या सेपरेट किया हम लोगों ने बोलो, क्या क्या सेपरेट किया हम लोगों ने? इन सोलूबल इंप्यूरिटीज. क्या सेपरेट किया हम लोगों ने? इन सोलूबल इंप्यूरिटी को सेपरेट किया. बराबर है, सेकंड स्टेप में देखो हम लोगों ने यहाँ पे अनडिजॉल्व इंप्यूरिटीज मीन्स व्हाट, इन सोल्यूबल इंप्यूरिटीज को हमने सेपरेट किया. और इसके बाद में लास्ट स्टेप में हमने क्या किया, सोल्यूबल इंप्यूरिटीज, सोल्यूबल इंप्यूरिटी को सेपरेट किया. बिकॉज अवर सॉलिड ओके, अवर सॉलिड विच वॉज इनिशियली इम्प्योर, उसमें हो सकता है जो इम्प्योर पार्ट हो वो हो सकता है इनसोल्यूबल हो सकता है, कुछ पार्ट इनसोल्यूबल हो सकता है. इनसोल्यूबल विच इज नॉट डिजॉल्विंग इन अ सॉलिड, इनसोल्यूबल विच इज नॉट डिजॉल्विंग इन सॉलिड, विच इज नॉट डिजॉल्विंग इन अ लिक्विड ओके, सॉल्वेंट में या फिर बोल सकते हो. एंड सोल्यूबल इंप्योरिटीज मीन्स वॉट, विच इज डिजॉल्व इन द सॉल्वेंट. बराबर है ना? तो दोनों को देखो कैसे सेपरेट किया, इस पार्ट को भी सेपरेट किया जो इनसोल्यूबल था, और जो सोल्यूबल था वाटर में सॉल्वेंट में उसको भी हमने सेपरेट किया ओके. समझ में आया? सो दिस इज द इंपॉर्टेंस ऑफ द क्रिस्टलाइजेशन मेथड. सो बाय यूजिंग दिस क्रिस्टलाइजेशन मेथड वी हैव सेपरेटेड सोल्यूबल एज वेल एज इनसोल्यूबल इंप्योरिटी. समझ में आया सब लोगों को थीम ओके. देखो बुक में नहीं लिखा है ऐसे, यहाँ पे वी हैव टू कंक्लूड दिस ओके. हमें एक बिकॉज क्या है, बुक में एवरीथिंग विल नॉट बी रिटन इन अ बुक ओके. दिस व्हाट वी हैव टू कंक्लूड. सो बाय यूजिंग दिस क्रिस्टलाइजेशन मेथड वी हैव अंडरस्टूड और वी हैव सेपरेटेड ओके द इनसोल्यूबल पार्ट एज वेल एज सोल्यूबल पार्ट ओके ऑफ इंप्यूरिटी विच वॉज प्रेजेंट इन द सॉलिड ओके. सो दिस इज अबाउट द फिल्ट्रेशन मेथड ओके. सो नाउ द चॉइस ऑफ अ सॉल्वेंट ओके, हम लोग वो बाद में देखेंगे. चलो इतना ही ठीक है आज, इतना छोटी हो गए ओके. सो विल फिनिश अवर टॉपिक हियर ओनली ओके. सो टुमारो विल डिस्कस अबाउट द चॉइस ऑफ द सॉल्वेंट ओके. तो ये जो देखो, ये जो सॉल्वेंट जो यूज किया हम लोगों ने, बराबर है, तो देखो उसके नीचे मैंने क्या लिखा था, क्या लिखा है नीचे, सुटेबल लिखा है. बराबर है ना, सुटेबल. अभी देखो इसमें कोई भी सॉल्वेंट ले लेंगे तो चलेगा क्या? नहीं चलेगा. बराबर है ना, वो प्रॉपर चाहिए, वो सुटेबल चाहिए ओके. तो उसकी सुटेबिलिटी क्या है, उसकी सुटेबिलिटी क्या है, उसकी प्रॉपर्टी क्या है, कि कौन सा सॉल्वेंट इसमें क्रिस्टलाइजेशन मेथड में हम लोग सिलेक्ट करें ओके, क्या प्रॉपर्टीज है उसकी, वो हम लोग कल देखेंगे ओके. क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए उसकी ओके, वो हम लोग कल देखेंगे. चलो थैंक यू, अटेंडेंस ले लेते हैं हम लोग और बाद में लेक्चर खत्म कर देते हैं. वेट फॉर अटेंडेंस, डोंट लेट.